सो हाय गाइस, वेलकम टू माय व्लॉग्स। आज हम लोग खेलने वाले स्लाइम से। इसी की वजह से मेरे शॉर्ट्स की बिगड़ गए हैं, इसकी हालत पूरी की पूरी ख़राब हो गई है। अबे यार, यहाँ पे भी चिपक गया। कोई बात नहीं, मैं ये यार चलो पूरा का पूरा स्लाइम वाला हो गया। ये क्या निकल मेरे फ़ोन के आगे। ओके, देख सकते हैं। अभी इसको हम लोग फ्लोट करने वाले हैं, बिल्कुल पूरा का पूरा फ्लोट करेंगे। अभी इसको ये पूरा का पूरा फ्लोट यार देखो ना, इसमें से आवाज़ आएगी। आहा, दिल को सुकून मिल गया। इसमें अभी हम लोग एक्स्ट्रा चीज़ें लाएंगे, ऐड करेंगे। इसके और भी वीडियोस आएंगे, वो भी आप लोग देखना। और मेरे वीडियोस को लाइक नहीं करता यार कोई। मैं देखता हूँ IT शॉर्ट्स में कोई लाइक ही नहीं करता है। और मेरे व्यूज़ बहुत आ गए, लेकिन 500 से ज़्यादा ही व्यूज़ हो गए मेरे लाइक। 600 700 तो नहीं पहुँचे होंगे, 600 हो गए होंगे। तो यार यहाँ पे धड़ी गया, मैं बॉल खेल रहा। ये यहाँ पे ये पूरा का पूरा एक्सपांड हो रहा है। ये और ज़्यादा ओए, इतनी में पूरा का पूरा गिरी। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना भूलना मत।